बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टुडे अवर टॉपिक ऑफ डिस्कशन इज़ द क्लासेस ऑफ द फिशेज़ इंक्लूडिंग क्लास कॉन्ड्रिक्थेस विच आर द कॉटिलेजनस फिशेज एंड देन बोनी फिशेज विच इंक्लूड्स फर्दर मोर टू क्लासेस सार्कोपेटर्जी एंड एक्टिनोपेटर्जी। These are also called gnathostomes and chondrichthyes are agnathostomes which don't have the bony skeleton in their bodies. So first, before starting direct the class chondrichthyes, first we have to look again on the classification of living fishes. When we have an overview of classification of living fishes, we see that from subphylum Craniata we have started, and after that we have seen that when we come under infraphylum Vertebrata there are different classes and super classes. We have already discussed Petromyzontida, which includes lampreys, and today we are having over concern with gnathostomata, means which are the jarred fishes, and the jarred fishes are further classified as chondrichthyes, actinopetergy and sarcopetergy. And here you can see that chondrichthyes is further divided into elasmobranchi and holocephali. Today we will elaborate all these classes one by one. To have a short introduction of these classes, gnathostomata includes all the fishes with hind jaws, paired appendages, vertebral column may have replaced notochord, and the semicircular canals. Then chondrichthyes, here you can see these are having cartilaginous skeleton including sharks, rays and rat fishes, and include further elasmobranchi and holocephali. In elasmobranchi, sharks, skates and rays are present, and in holocephali you are seeing that there is rat fish. We will discuss all these in detail in upcoming slides. Then actinopetergy and sarcopetergy, how they are different from each other. So first with class chondrichthyes, the word chondrichthyes has been derived from two Greek words, chondro and ichthyos. Chondro means cartilage and ichthyos means fish. These fishes have the skeleton that is mainly made up of cartilage, no bony structure present. Members of this class include sharks, skates, rays and rat fishes. They are marine carnivores, scavengers. They contain biting mouth parts. It is pointing towards sharks. You have seen that they have biting mouth parts, and paired appendages are also present. And then these members of the class chondrichthyes include plecoid scales. In addition to the cartilaginous skeleton, they have plecoid scales, and plecoid scales are plate-like scales. It gives the members an appearance like a sandpaper, जिसको हम रेग मार्क कहते हैं, तो खुरदरा सा और मेटल प्लेट लाइक स्केल्स जो हैं वो क्लास कॉन्ड्रिक्थीज में प्रेजेंट होते हैं. And this is shark and ratfish. As we have already seen in classification of fishes, the chondrichthyes have been divided into two subclasses, elasmobranchi and holocephali. First we will take consideration the subclass elasmobranchi. The word has been derived from two words, elasmos and branchia. Elasmos mean plate metal and branchia mean gills. And sharks, skates and rays, it doesn't include the rat fishes. Only rat fishes will come under the next subclass. 20 species are known. Sharks have been arisen from jarred fishes in Devonian period almost 375 million years ago.
and no swim bladder is present here in this class members, and we will elaborate further what is swim bladder in fishes. Gill cover and bony skeleton are thought to be primitive, but it's not true. As there are no swim bladder, there is no gill cover and there is no bony skeleton in elasmobranchs. तो ये सोचा जाता था कि इलास्मोब्रैंक्स जो हैं वो प्रिमिटिव हैं, यानी ओल्ड फिशेस हैं, और फिर उसके बाद होलोसिफेली या आगे सार्कोपटेरजी एक्टिनोपटेरजी जो हैं वो मॉडर्न फिशेस जो हैं वो इनसे इवॉल्व हुई हैं. लेकिन ऐसा नहीं है. एक्चुअली जब लैम्प्रेज या उनसे पीछे वाले मेंबर्स के ऊपर एवोल्यूशनरी प्रेशर आया है, तो उन्हीं सेम मेंबर्स ने डिफरेंट अडेप्टेशंस ली हैं अंडर द सेम सिलेक्शन प्रेशर. एक तरफ कॉन्ड्रिक्थीज डेवलप हो गए हैं और दूसरी तरफ हमारे पास एक्टिनोपटेरजी एंड सार्कोपटेरजी डेवलप हो गए हैं. यानी ये कहना दुरुस्त नहीं है कि कॉन्ड्रिक्थीज जो हैं वो प्रिमिटिव फिशेज हैं, क्योंकि इनमें बोनी स्केलेटन नहीं है, गिल पे कवर नहीं होता, स्विम ब्लैडर नहीं होता. ये प्रिमिटिव नहीं है. दे आर एज मॉडर्न एज सार्कोपटेरजी एंड एक्टिनोपटेरजी मेम्बर्स. लेकिन हम कहते हैं कि अंडर डिफरेंट प्रेशर्स इनकी डिफरेंट रेडिएशंस बन गई हैं. तो स्केट्स और रेस की ये डायग्राम आप देख सकते हैं. तो आप देखोगे कि इनका एक तो डिफरेंस आएगा फिन के ऊपर, ठीक है. जो स्केट्स हैं इनमें टेल के ऊपर स्मॉल फिन्स होते हैं, और रेज जो होती हैं उनकी जो ये टेल होती है उसके ऊपर वेनमस बार्ब या स्पाइन्स होते हैं, यानी जहरीले स्पाइन्स कांटे नुमा होते हैं, ठीक है. और ये जो हैं वो अपना एक बर्ड की तरह स्विम करती हैं अपने फिन को यूज़ करते हुए, और ये जो हैं ये वेव्स बनाती हैं अपने हेड से जो रिपल डाउन करती हैं टूवर्ड्स द रेस्ट ऑफ द बॉडी. यानी स्विमिंग में इनके हेड का पहले ज़्यादा रोल आता है, और यहाँ पे जो है वो बर्ड लाइक अपने फिन को यूज़ करके जो रेज जो हैं वो मूव करती हैं, ठीक है. स्किन की बात करें तो शार्क्स हैव टफ स्किन विद डर्मल प्लेकॉइड स्केल्स विच प्रोजेक्ट पोस्टीरियरली एंड गिव्स बॉडी सैंड पेपर टेक्सचर, जो बात हम ऑलरेडी कर चुके हैं. और पोस्टीरियरली जो पॉइंटेड स्केल्स हैं इनका फ़ायदा क्या होता है शार्क्स को, कि ये स्विमिंग के दौरान फ्रिक्शन को कम करते हैं. यानी स्केल जो बाहर पोस्टीरियर साइड पे निकले होते हैं वो स्विमिंग के दौरान इसको फ्रिक्शन को, वाटर की फ्रिक्शन को रिड्यूस करते हैं. अब ये जो प्लेकॉइड डर्मल स्केल्स हैं यही मॉडिफाई हुए हैं और इन्होंने शार्क्स में टीथ बना दिए हैं. अब जो टीथ हैं शार्क्स के वो दो रोज में होते हैं, एक आउटर रो होती है और एक इनर रो होती है. जो आउटर रो होती है जो बाहर निकले होते हैं उसके बड़े बड़े टीथ, तो वो जो हैं उनके पीछे उनकी जॉज के ऊपर एक रो और होती है टीथ की, जो कि जबड़ों के लिगामेंट के साथ अटैच हुई हुई होती है माउथ के अंदर. अब ये जो टीथ हैं इनकी वियर और टीयर होती रहती है, पुराने जड़ते रहते हैं और नए आते रहते हैं. और कुछ शार्क्स की स्पीशीज़ के अंदर ये बहुत रैपिड होती है वियर, यानी सिवर 7 to 8 days इनफ होते हैं, और नए टूथ जो हैं वो पुराने गिरते हैं और नए आ जाते हैं, ठीक है. और ये जो टीथ हैं ये इनको अपने प्री को काटने में और मलस्क के शेल्स को अगर इन्होंने खाना हो उसको क्रश करने में हेल्प करते हैं. इनका जो साइज़ है शार्क का वो 1 meter से लेके 10 meter तक है. जो 1 meter है उसको हम स्कॉलस भी कहते हैं, जो 1 meter तक होती है, और ये लैब स्पेसिमेन है. लैब में रख के इसके ऊपर एक्सपेरिमेंट्स किया जा सकते हैं, क्योंकि ये सिर्फ 1 meter है. और जो वेल शार्क है ये 10 meter है, ये आपको गहरे पानियों में मिलती है, ठीक है. अब शार्क को देखते हुए समटाइम्स इट कम्स इन अवर माइंड कि ये कोई खूंखार दरिंदा ही होगा जो कि फ्लैश खाएगा दूसरे ऑर्गेनिजम्स का, लेकिन ऐसा नहीं है. जो लार्जेस्ट लिविंग शार्क है वो प्रीडेटरी नहीं है बल्कि फिल्टर फीडर है, ठीक है. फेरेंजियल आर्च की मॉडिफिकेशन प्रेजेंट होती हैं, और वो जो आर्च की मॉडिफिकेशन होती हैं वो फिल्टर करती हैं इनके लिए प्लैंकटॉन्स को इर्द गिर्द के वाटर में से, ठीक है. और जो शार्क्स हैं नाउडेज उनमें सबसे ज़्यादा फियरफुल, सबसे ज़्यादा डेंजरस शार्क्स जो हैं, ठीक है जी.